तो अदक नूं दोस्तों असीं किस नाल लिखांगे, डबल लैटर नाल। इंग्लिश च जे असीं अदक पाउणी है दोस्तों, अदक वाला साउंड लिखना है तो उन्होंने असीं डबल लैटर नाल लिखांगे। एग्जाम्पल लिए दोस्तों मैं लिखना जिवें कक्कड़, कक्कड़ जो उपर अदक है तो दोस्तों इंग्लिश असीं की इहनूं डबल अखर कर दांगे। कोई भी लिखना दोस्तों किते भी तुसीं पाउणा हैगा, अदक पाउणी है तो उत्थे ओह जिस अखर उपर अदक है दोस्तों उसनूं डबल कर देवांगे। जिवें आपां लिखना मान लो उत्तर, तो उत्थे उपर अदक है तत्ते दे तो असीं टी नूं डबल कर देवांगे उत्तर। या इत्थे एग्जाम्पल मैं लिखी है कक्कड़। तो जो टिप्पी की आवाज़ आउंदी दोस्तों साडी नक विचों, टिप्पी की आवाज़ है वो किवें लिखांगे असीं UN नाल ते UM नाल। एग्जाम्पल यू एन नाल संग तो UM नाल दोस्तों साडे कोल हैगा पंप, जिवें तुहानूं स्क्रीन ते दिखाई दे रहा। तो उस तो बाद दोस्तों साडे कोल आ जांदा है बिंदी, बिंदी की आवाज़ ये आउंदी है दोस्तों साडे कोल। कई अखरां ते बिंदी लाउणे आ दोस्तों आपां, जिवें हुणे सरां ते लाया सी। तो बिंदी की आवाज़ दोस्तों साडे कोल किवें आउंदी हैगी, कल्ली बिंदी दोस्तों किसी भी अखर ते लग सकती है।